टीम इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच WTC का फाइनल मैच जारी है। हालांकि इस मैच से लोगों को अब तक निराशा ही मिली है, क्योंकि इस मैच के 4 दिन में से 2 दिन तो बारिश के चलते नहीं हो पाए। इस बीच दिग्गज खिलाड़ियों ने भी अब नाराजगी दिखाई है। WTC फाइनल में लगातार बारिश के चलते टीम इंडिया के पूर्व कप्तान सुनील गावस्कर ने कहा है कि ये मैच किसी और वेन्यू पर दोबारा से आयोजित होना चाहिए। गावस्कर ने आगे कहा कि ICC को इस पर निर्णय लेने चाहिए। वर्ल्ड कप के लिए ज़्यादा बाउंड्री जड़ने वाली टीम को विजेता चुना जाता है, तो इस बार भी ICC को कुछ सोचना चाहिए था। वहीं फाइनल में बारिश के कहर को देखते हुए इंग्लैंड के पूर्व कप्तान केविन पीटरसन का मानना है कि भेद महत्व वाला कोई भी क्रिकेट मैच अपने स्थिर मौसम के लिए बदनाम ब्रिटेन में आयोजित नहीं किया जाना चाहिए। पीटरसन ने इस महत्वपूर्ण फाइनल के लिए वेन्यू को चुने जाने पर ICC पर सवाल भी उठा दिए। उन्होंने कहा कि मुझे पीड़ा हो रही है, लेकिन कोई भी महत्वपूर्ण क्रिकेट मैच ब्रिटेन में नहीं खेला जाना चाहिए। पूर्व भारतीय सलामी बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग ने तो ICC की आलोचना करने में अधिक मजाक के अंदाज दिखाया। सहवाग ने ट्वीट किया, बैट्समैन को भी टाइमिंग नहीं मिली ढंग से और ICC को भी। खैर, फाइनल मैच को लेकर आपकी क्या राय है? हमारे कमेंट बॉक्स पर मेंशन करना ना भूलें। जय हिंद।